सुबह के सूरज की गर्म चमक के तहत बेला नाम की एक मुर्गी अपने रोएंदार पीले चूजों को बाड़े से बाहर ले आई। वह धीरे से कुड़कुड़ाने लगी। उसकी पुकार देखभाल और मार्गदर्शन की धुन थी। पास रहो, उसने आग्रह किया जब वे ओस भरी घास के बीच से गुजर रहे थे। उनके छोटे पैर धरती पर हल्के निशान छोड़ रहे थे। चूजे उत्सुकता से चहचहा रहे थे। उनकी जिज्ञासा असीमित थी। एक साहसी चूजे, पिप, ने पास में फड़फड़ाती एक तितली को देखा और दूर चला गया। बेला ने तुरंत ध्यान दिया। उसका दिल उछल पड़ा। पिप, उसने सुरक्षात्मक रूप से अपने पंख फैलाकर पुकारा। चूजा ऐसे जम गया जैसे बांस की छाया सिर पर मंडरा रही हो। भयंकर चीख के साथ बेला शिकारी को डराने के लिए अपने पंख फड़फड़ाने लगी। बांस पीछे हट गया और बेला ने तुरंत पिप को वापस बाड़े में इकट्ठा कर लिया। चूजे अपनी बहादुर माँ के चारों ओर मंडरा रहे थे, कृतज्ञता में चहक रहे थे। जब बेला धीरे से चहचहा रही थी,